نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون وقد ورد في الحديث عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم خيركم لأهله وَأَنَا خَيْرُكُمْ لِأَهْلِي أَوْ كَمَا قَالَ عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ رَوَاهُ التِّرْمِذِيُّ. چین نہیں رکھی تھی یوسف بھائی تو میں تو خوش ہو گیا کہ چلو میری چھٹی, اور دعا یہی کر رہا تھا کہ کوئی نہ رکھے, لیکن قبول نہیں ہوئی. بات شروع کرنے سے پہلے آج جو چندہ ہے یہ آزادی سے پہلے سے ہمارے اکابر کی قائم کردہ تنظیم ہے, اور ایک خاص کام جو یہ لوگ کر رہے ہیں جو بڑا اہم ہے آج کے حالات کے اعتبار سے, وہ ہے بے گناہ مسلمانوں کو جیل کے اندر ڈال دینا. دہشت گردی کا الزام لگا دیا جاتا ہے اور کچھ طرح کے الزام لگا کر قید کے حوالے کر دیا جاتا ہے, اور کوئی بیچاروں کا غریب آدمی ہوتا ہے تو پرسان حال نہیں ہوتا. اور کتنے ایسے واقعات میں نے اور آپ نے جو ہیں اخبار میں پڑھے اور نیوز میں دیکھے بھی ہوں گے, یا واٹس ایپ کے ذریعے سے جو ویڈیو شیئر ہوتے ہیں اس میں 20 سال بعد 25 سال بعد 30 سال بعد 40 سال بعد کے بے گناہ تھے. زندگی تو آدھی اور جوانی پوری اسی میں نکل جاتی. کتنے ایسے کیسز. مفتی عبد القیوم صاحب احمد آباد میں, ان کو بھی 11 سال تک ویسے ہی رکھا, اور ان کی رہائی کے پیچھے بہت زیادہ خرچہ آیا, لیکن اللہ کا کرم اتنا ہوا کہ جو مین وکیل تھا وہ سیکھ تھا اور بڑا اونچا نام, وہ ایک گھنٹے کی اس کی فیس لاکھوں میں کہ جو کیس وہ لڑتا ہے, لیکن اس کے دل میں اللہ نے رحم ڈالی, اس نے دیکھا کہ یہ مظلوم ہے اور ویسے ہی اس کو جیل کے پیچھے ڈال دیا گیا ہے, تو اس نے مفتی عبد القیوم صاحب کا کیس فری میں لڑا. یعنی خرچہ تو آیا ان کے پیچھے بھی, لیکن اس کو فیس نہیں دینی پڑی جو لاکھوں میں جو فیس وصول کرتا تھا. یہ سب چیزیں میں نے کہاں پڑھی, انہوں نے خود کتاب لکھی مفتی صاحب نے. اور یہ مفتی عبد القیوم صاحب, جب میں ڈابل پڑھتا تھا جامعہ میں تو میں درجہ حفظ میں تھا اور یہ درجہ عالمیت میں تھے, میں ان کو اچھی طرح جانتا ہوں. احمد آباد کے کئی لڑکے تھے تو یہ تو میں ذاتی طور پر ان کو پہچانتا ہوں. تو ان کی کتاب آئی ہے جس کا نام ہے 11 سال سلاخوں کے پیچھے. یہ کتاب کا نام ہے 11 سال سلاخوں کے پیچھے. قسم بخدا آپ اگر اس کو پڑھیں گے تو روئے بغیر نہیں رہیں گے. ایسی طرح جیل میں ان کو ٹورچر کیا گیا کہ میں زبان پر نہیں لا سکتا کہ کیا کیا مظالم ان کے ساتھ ڈھائے اندر. تو اس کے پیچھے لاکھوں روپے خرچ ہو جاتے ہیں. وکیل کی فیس تو آپ جانتے ہیں, ہر جگہ یہی حال ہے کہ وکیل کی فیس آپ جانتے ہیں کہ کافی زیادہ ہوتی ہے. اب جو بیچارہ غریب ہو تو وہ اپنا کیس کیسے لڑے گا. تو یہ جمعیت علماء ہند, یہ جو دونوں جماعت مولانا ارشد مدنی دامت برکاتہم العالیہ اور مولانا محمود صاحب مدنی, دونوں جو ہیں ایسے کیسز لڑتے ہیں
اور بے گناہ اور میں نے سنا کہ اس میں مولانا ارشد مدنی والی جو ہے اس کی بات کر رہا ہوں کہ کچھ غیر مسلموں کو بھی انہوں نے رہا کرایا. تو بہرحال اور کام تو اور بھی لوگ کر رہے ہیں لیکن یہ کام کرنے کا ہے. حضور کے زمانے میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ غلام کی کو آزاد کراؤ, یعنی اس کی گردن چھڑاؤ غلامی سے. تو اس کی بہت فضیلت بیان کی گئی. قرآن کریم میں بھی اس کا ذکر ہے کہ بھائی فلاں کام ہو گیا تو کفارے میں کیا کرو, غلام آزاد کرو. احادیث کے اندر بھی ترغیب دلائی گئی. تو علماء کہتے ہیں کہ آج کے دور میں بے گناہ مسلمان ہو یا بے گناہ کوئی ہو, اس کو قید خانے سے جیل سے رہائی دلانا یہ بھی اسی زمرے میں آتا. اور حضور نے فضیلت کیا بیان فرمائی, مفہوم ایک روایت کا کہ جو کسی غلام کی غلامی سے گردن چھڑائے گا آزاد کرائے گا اللہ تعالیٰ اسے جہنم کے عذاب سے آزاد کر دیں گے. بہت فضیلت والا کام ہے. تو اس پہ خاص دھیان دینے کی ضرورت ہے. تو جنہوں نے حصہ لیا بڑے مبارک ہے, نہیں لیا ہے مغرب بعد بھی ہوگا چندہ, تو میری آپ سے گزارش ہے کہ ضرور اس میں حصہ لے. اور بعض مرتبہ تو فیملی میں انڈیا میں ایک ہی آدمی کمانے والا ہوتا ہے, اسی کو جب سلاخوں کے پیچھے ڈال دیا جاتا ہے, اب پورا گھر رستے پہ آ جاتا ہے. اور دوسرا کیا ہوتا ہے معلوم آپ کو, ہمارے قوم ان الذین آمنو کا سلوک بھی, جس کو دہشت گردی کے الزام میں پولیس اٹھا کر لے جاتی ہے اڑوس پڑوس والے بھی تعلق چھوڑ دیتے ہیں. ان کو بھی ڈر لگتا ہے کہ ہم ان کے گھر جائیں گے یا وہ ہمارے گھر آ جائیں گے تو کہیں ہم بھی نہ پھنس جائیں. اور آپ کو معلوم ہے کہ انصاف ملنے میں پھر کتنی دیر ہو جاتی ہے. اور اب تو ایک قانون ایسا ہے کہ مجھے برابر یاد نہیں ہے, لیکن یہ کہ کچھ مدت تک آپ کو بیل مل ہی نہیں سکتی. وہ پوٹا یا کیا بولتے ہیں, ٹاڈا یا پوٹا, ایسا کچھ نام ہے. تو اس میں سنوائی نہیں ہوتی, کچھ عرصے تک سنوائی نہیں ہوتی. اور اسی کیس میں مسلمانوں کو ڈال دیا جاتا ہے. تو ایسے کچھ مسلمانوں کو ماشاءاللہ انہوں نے رہا کیا, اور کچھ کا کیسز جو ہیں وہ لڑا جا رہا ہے. تو میری آپ سے پھر گزارش ہے کہ اللہ جتنا توفیق دے اس میں جو ہے ضرور حصہ لے, اور ان صاحب سے کہے کہ ہماری رقم ہم جو یہ دے رہے ہیں, ہم چاہتے ہیں کہ جو مظلوموں کا کیس لڑا جا رہا ہے اس پہ خرچ ہو. خاص طور سے ہماری یہ خواہش اور چاہت ان کو بتا کے دے آپ. بہرحال اللہ تعالیٰ تمام ہی مظلومین کی جو ہیں بعافیت بآسانی رہائی مقدر فرمائے. مولانا کلیم صدیقی ہماری مسجد میں بھی تشریف لائے تھے, کئی لوگوں نے ان کے ہاتھ پر اسلام قبول کیا, اب ان کو بھی پھنسا کے سلافوں کے پیچھے ڈال دیا گیا. ایسے تو کئی لوگ ہیں, ان کو تو ہم جانتے ہیں. ہماری مسجد میں میں نے حضرت کے ساتھ ماشاءاللہ کھڑے رہ کے نماز پڑھی تھی, یہاں حضرت کا بیان بھی ہوا تھا. کئی لوگوں نے ان کے ہاتھ پر جو ہے وہ اسلام قبول کیا. ان کی کتاب کئی حصوں میں چھپی ہوئی ہے, بڑی مشہور ہے. کتاب کا نام ہے نسیم ہدایت کے جھونکے. تو اچھے اچھے آدمی وہ جو ہیں اس میں بیچارے ویسے ہی بے گناہ سڑ رہے. خیر, میں نے جو آیت کریمہ پڑھی تلاوت کی اور حدیث پاک جو آپ کو سنائی, اس کا تعلق نکاح اور ازدواجی زندگی سے. تو اس کے تعلق سے کچھ باتیں عرض کرنی ہیں. کہنے والے نے کہا ہے کہ کون کس کا حبیب ہوتا ہے, کون کس کا رقیب ہوتا ہے, کون کس کا حبیب ہوتا ہے, کون کس کا رقیب ہوتا ہے, بن جاتے ہیں رشتے ناتے وہیں جہاں جس کا نصیب ہوتا ہے. بن جاتے ہیں رشتے ناتے وہیں جہاں جس کا نصیب ہوتا ہے. اسی لیے ہمارے بڑے بوڑھے کہتے تھے اور اب بھی کہتے ہیں کہ جوڑے کہاں بنتے ہیں,
आसमानों पर बनते हैं। हाँ, ये अल्लाह ताला की तरफ से होता है। आगे सुने, है निकाह नेमत इलाही, ये निकाह अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। देखिए, एक सुन्नत हुजूर यूं फरमा दे कि मेरी सुन्नत तो ही बहुत बड़ी फख्र की चीज है, कि आकाए नामदार की वो सुन्नत है, लेकिन फिर कोई सुन्नत ऐसी हो कि जो क्या हो, सारे ही अंबिया की सुन्नत हो, तो फिर उसका तो क्या पूछना। तो निकाह, हुजूर ने ये फरमाया कि अन निकाहु मिन सुन्नत, कि निकाह मेरी सुन्नत है। और दूसरी रिवायत में तिर्मिज़ी शरीफ में है, हजरत अबू अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह ताला अन्हु उसके रावी है, ये फरमाया कि निकाह तमाम अंबिया की सुन्नत। हदीस के अल्फाज है कि अरबाउम मिन सुननिल मुरसलीन, कि तमाम अंबिया की सुन्नत। इससे इसकी अहमियत और फजीलत मालूम हुई कि ऐसी सुन्नत के जो सिर्फ आकाए नामदार की नहीं, बल्कि हजरत आदम अलैहि सलातु वस्सलाम से लेकर हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक तमाम अंबिया की सुन्नत। और इसी बात को जो रिवायत में हुजूर ने फरमाया, कुरान करीम में अल्लाह ताला ने उसको यूं ताबीर किया है कि वलकद अरसलना रुसुलम मिन कबलिक वजअलना लहुम अज़वाजन वज़ुर्रिया। मफहूम यह है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आपसे पहले जितने भी रसूल भेजे, तमाम के तमाम बीवी बच्चों वाले थे। कैसे थे? शादीशुदा थे। बीवी बच्चों वाले यानी शादीशुदा थे। तो इससे भी निकाह की अहमियत और फजीलत मालूम हुई, ये अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है। लेकिन अफसोस, खास तौर से हमारे इस मुल्क में हमारी जो कम्युनिटी है, इन्नल्लज़ीना आमनू है, दो चीजों में गफलत का शिकार होती जा रही है और हो गई है। एक तो हमारी नौजवान नस्ल मंशियात के पीछे लग चुकी है, ड्रग्स और इस तरह की चीजें। और दरमियान में जंग अखबार में मैंने पढ़ा था, लिखने वाले ने लिखा था, जिसका मफहूम यह है कि जितने कैदी यूके की कैद खाने में हैं, उनमें सबसे बड़ी और ज्यादा तादाद इन्नल्लज़ीना आमनू की। इन्नल्लज़ीना आमनू की तादाद यूके के कैद खाने में सबसे ज्यादा। और दूसरी चीज जिसमें हम लोग गफलत का शिकार है और दिन ब दिन गफलत बढ़ती ही जा रही है, वो है तलाक की शरह। तलाक बहुत आम होती जा रही है, आए दिन तलाकें होती है। आपके बचपन में और मेरे बचपन में तो जब कभी गांव में, इलाके में तलाक हो जाती थी तो एक अनहोनी चीज होती थी कि अच्छा तलाक हो गई फना के यहां, फना दो के अंदर निभी नहीं, तलाक हो गई। और अब तो हम सुनते हैं तो कोई ताज्जुब नहीं होता, कोई अनहोनी नहीं, क्यों होता ही रहता है। एक चीज होती ही रहती है तो लोगों को ताज्जुब नहीं होता, अनहोनी नहीं लगती। तो तलाक की शरह इतनी जो है वो आम होती जा रही है। अच्छा, पहले निकाह पे खर्चा कम होता था, रिश्ता निभ जाता था, अब पानी की तरह निकाह पे पैसा बहाया जाता है और चंद हफ्ते, चंद महीने, चंद साल और निकाह खत्म। अच्छा, निकाह खत्म भी अगर ऐसे मामलात की वजह से हो कि वाकईतन निभना दुश्वार हो, या ऐसी गलती मर्द ने कर दी या औरत ने कर दी, लड़के ने कर दी, लड़की ने कर दी, तो अलग बात है, मामूली मामूली बातों पर तलाक हो जाए। और जलती में घी का काम कुछ घर वाले भी करते हैं। लड़का शिकायत लेकर आया बीवी की, बीवी शोहर की शिकायत लेकर आई, तो ये नहीं देखते कि इंसाफ पे कौन है, ये नहीं सोचते कि भाई
इसको समझाया जाए, अभी नादान है, इतना वक्त नहीं हुआ है, अपने तजर्बे से अपने एक्सपीरियंस से वो लोग काम ले, उन्होंने भी जो है वो जिंदगी गुजारी है कि भाई साथ में रहते हैं तो होता है ऊंच नीच, नशे वो फराज, कभी खुशी कभी गम, कभी जो है हालात के मुताबिक चीजें पेश आ रही है और कभी उसके उलट पेश आ रही है, जिंदगी का खासा है। लेकिन नहीं, कान भरे जाते हैं, उसको और शह दी जाती है और उभारा जाता है। सब जगह ऐसा नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह, ऐसे भी माँ बाप है, ऐसे भी घराने हैं कि जो समझाते भी है, लेकिन हम तो जज्बात में आ जाते हैं। लड़की वाले सोचेंगे कुछ अनबन हो गए, लड़ाई झगड़ा, लेकिन नहीं मोकलवाना, जाओ थाई तक कर लिया हूँ तमरत पोरों से हमने वो मली रहे बीजे। और यही लड़के वालों की तरफ से कि क्या समझ रखा है तुम, जिद। बाज मर्तबा तो ऐसा भी हुआ है कि लड़का लड़की रहना चाहते हैं, आपस में खानदान के बड़ों की जिद की वजह से रिश्ता टूट गया, अपनी अना का मसला बना लिया बड़ों ने। और जहां औलाद हो चुकी हो और वहां फिर रिश्ता न निभे और तलाक हो जाए, फिर हालात देखिए। बच्चों की जैसी तरबियत होनी चाहिए वैसी कभी नहीं हो पाती। बाप का साया घर में खाली हो, औलाद के लिए बड़ी नेमत। अल्लाह ने कुदरती एक रौब दिया है वालिद को, बाप को। और जब बाप घर में नहीं होगा, औलाद जानती है कि अब इनकी निभती नहीं है, ये अलग हो चुके हैं, तलाक वाके हो चुकी है, अब क्या होता है मुआशरे में, समाज में, सोसाइटी में, बच्चे जो होते हैं ये सैंडविच और फुटबॉल बनते हैं। बाप हर चाहत, चाहे वो बच्चे के हक में सही है या नहीं है, पूरा करने की कोशिश करेगा। क्यों? ताकि बच्चा मेरे कंट्रोल में रहे, ताकि बच्चा मेरी माने, मां यही काम करेगी। हर चाहत बच्चे के मुंह से निकला तो वो कोशिश करेगी कि मैं उसको पूरा करूं। क्यों? ताकि ये बाप के पास न चला जाए, ताकि ये बाप से न मिले, ताकि ये मां से न मिले। तलाक हो जाने के बावजूद बाप बाप है, मां मां है। शरीयत में यहां तक मसला है, तलाक हो गई और बीवी ने दूसरा निकाह भी कर लिया, तब भी सरनेम लड़के के साथ बाप की ही लगेगी। लोग इसको भी बदल देते हैं और दूसरे की तरफ मंसूब कर देते हैं। हदीस में हुजूर ने फरमाया, जिसका मफहूम यह है कि जिसने अपनी निस्बत बाप की गैर बाप की तरफ की, तो वो अपना ठिकाना जहन्नम में ढूंढ ले। और हम लोग दुश्मनी में आकर, मां हर ख्वाहिश पूरी करेगी, क्यों? ताकि उसको बाप की जरूरत ना पड़े। और बाप मां की नफरत घुल घुल कर पिलाता है और मां बाप की नफरत घुर घुर कर जो है वो पिलाती है औलाद। आप भी देखते होंगे, मैं भी जो है वो देख रहा हूं। अल्लाह के वास्ते रहम खाओ। और मैंने अपनी जिंदगी में इतनी देखा है, जिन मां बाप के दरमियान में तलाक हुई है, छूटा छेड़ा हुए हैं, फारगती हुई है, वो औलाद बड़ी होती है, लड़का हो या लड़की वो शादी करती हैं, बहुत सारे मामलात में उनके यहां भी तलाक होती है। गौर करना कभी ऐसे घराने में, कर लेना गौर। और आपको मेरी बात सही ना लगे तो बताइए मुझे, क्यों? जिस मुआशरे में, जिस माहौल में औलाद पलती है वो वही सीखती है। और उसकी एक खराबी, एक नुकसान क्या हो रहा है? तलाक चूंकि बढ़ती जा रही है, नई नस्ल शादी करने को तैयार नहीं है। लड़का शादी करने को तैयार नहीं, लड़की शादी करने को तैयार नहीं। क्यों? वो सोचते हैं कि भाई मेरी बहन ने शादी की तो कौन सा घर निभा है, मेरे भाई ने शादी की तो कौन सा घर निभा है, कुछ अरसे बाद ऐसा ही होना है, इससे अच्छा है कि शादी ही ना की जाए। शादी को नई नस्ल बोझ समझ रही है। और याद रखो, जिस मुआशरे में निकाह खत्म हो जाएगा,
या जिस मुआशरे समाज सोसाइटी में निकाह की शरह कम हो जाएगी उस मुआशरे में जीना आम हो जाएगा। लिख के रखियो ये बात। माँ बाप ये समझते हैं, घर वाले ये, कि मेरी लड़की ने निकाह नहीं किया, मेरे लड़के ने निकाह नहीं किया, बहुत पाक दामन है, क्या मालूम बाहर क्या क्या होता है। अल्लाह करे कि किसी की औलाद ऐसा न करती और न करे किसी की औलाद, लेकिन जिनसी ख्वाहिश तो अल्लाह ने रख दी है। देखिए नबियों ने इस चीज को सुन्नत क्यों कहा, और निकाह हमेशा सुन्नत नहीं होता, हमेशा बाज मर्तबा निकाह करना मर्द के लिए भी औरत के लिए भी फर्ज हो जाता है। याद रखियो ये दो चीजों में हम गलत फहमी का शिकार है। दाढ़ी रखना लोग समझते हैं कि सुन्नत है, सुन्नत नहीं है, वाजिब है। एक मुश्त दाढ़ी रखना यह वाजिब है और लोग इसको सुन्नत समझते हैं। सुन्नत तो इस माने में कह दिया कि हुजूर का अमल है, हुजूर का तर्ज अमल है, तर्ज जिंदगी है, लाइफ स्टाइल है, इसलिए सुन्नत कह दिया गया। वरना हजरत शेखुल हदीस मौलाना मोहम्मद जकरिया साहिब नवरल्लाहु मरकदहू का रिसाला है, किताब है, उस किताब का नाम ही हजरत ने रखा दाढ़ी का वुजूब। क्या नाम किताब का? दाढ़ी का वुजूब, यानी दाढ़ी रखना हर मुसलमान के लिए वाजिब है जो बालिग है। बाजों को नहीं आती वो अलग बात है। इसी तरह निकाह, हम ये समझते हैं कि निकाह सुन्नत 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 नहीं। एक किताब पढ़ाई जाती है मदारिस अरबिया में जिसका नाम है कंजुद दकाइक। उसके अंदर साहिब कंजुद दकाइक ने एक इबारत लिखी है कि इंद तौकान निकाह वाजिब है। क्या लिखा? इंद तौकान निकाह वाजिब है। तौकान क्या माना? तौकान कि जब लड़का हो या लड़की, मर्द हो या औरत, नफसानी ख्वाहिश, एक फितरी जज्बा जो अल्लाह तबारक व ताला ने मर्द में भी रख दिया, औरत में भी रख दिया, लड़के में भी रख दिया, लड़की में भी रख दिया, जब उन्हें ये लगे कि अब अगर हमने निकाह नहीं किया तो हम जिना में मुबतला हो जाएंगे, जिना कर बैठेंगे, मुंह काला कर बैठेंगे, ऐसे वक्त में मर्द हो या औरत, लड़का हो या लड़की, उसके लिए निकाह करना फर्ज हो जाता है। और लड़के ने आकर माँ बाप को कहा, लड़की ने आकर माँ बाप को कहा कि अब मुझे निकाह की जरूरत है, और अगर हमने नहीं कराया, लड़के या लड़की ने गलत काम किया, जहां वो कसूरवार है उससे ज्यादा उसके माँ बाप, सरपरस्त, फैमिली वाले जिनको इसने बताया वो गुनहगार। इतनी सारी शराइत और कंडीशन हम लोगों ने रख छोड़ी है निकाह के लिए। लाइफ स्टैंडर्ड इतना ऊंचा कर लिया, अपना स्टेटस इतना बुलंद कर लिया है हम लोगों ने कि खुदा की पनाह, रिश्ता आ रहा है लड़के का लड़की का, लड़का दीनदार है, लड़की दीनदार है, नहीं करेंगे निकाह। क्यों? देखिए मालदार नहीं है, जॉब अच्छी नहीं है, अरे इतनी खराब भी नहीं है कि तेरी बच्ची को खिला ना सके, इतनी खराब भी नहीं है कि जायज ख्वाहिशात बच्ची की पूरी ना कर सके। हमने जरूरियात आज पूरी नहीं करनी, शौक पूरे करने हैं। माँ बाप लड़के के निकाह के लिए जो देखते हैं अपनी बेटी के लिए, लड़की के लिए या लड़की, वो ये नहीं देख रहे आजकल कि ये लड़का मेरी लड़की की या हमारी घर की औरत और लड़की की जरूरियात पूरी कर सकता है कि नहीं, ये देखते हैं कि उसके शौक पूरे कर सकता है कि नहीं। भुख तो अंजाम, फिर उम्र बड़ी हो जाती है, उम्र निकल जाती है, फिर न होने की चीज जो है होती है। अल्लाह के यहां माँ बाप गुनहगार होंगे, जवाब देना पड़ेगा। और बाज लड़के और लड़कियों का दिमाग बिगाड़ा माँ बाप ने,
लड़के और लड़कियों की आदत बिगाड़ी घर वालों ने। पैसा कैसा होना चाहिए मालदार, तो कि खजाने सुलेमानी हो, हसब नसब तो कि हजरत हुसैन जैसा हो, खूबसूरती तो कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम जैसी। कमबख्त यही स्टैंडर्ड होता तो तेरी कभी शादी न होती। माफ करना जुमले अगर जो है चुभ रहे हो मेरे, लेकिन आज यही हालत है। क्या होती मेरी और आपकी शादी, क्या होता हमारा निकाह? ऐसी ऐसी जाहिर शर्तें जो है निकाह में लगाई जाती है, बात बन के बिगड़ जाती है। क्यों? वो लेवल जो दिमाग में बिठा रखा है, जो स्टैंडर्ड, वो पूरा नहीं हो रहा। लड़की के बाप के पास चार पांच घर है, अब लड़के के पास किराए का घर है तो कह के ये तो किराया ना भड़ूत ना मकान मरी है, इनके ना आते आपका स्टैंडर्ड ना मुआफी कैसे नहीं मारे। और लड़की बाज मरतबा निकाह करना चाह रही होती है, माँ बाप कहीं और बिठा देते हैं, चंद सालों में तलाक हो जाती है, फिर वो वहीं पलट के जाती है जहां करना चाहती थी। या आप नहीं कराओगे कि उसका तो फ्लैट है, उसके पास तो मकान भी नहीं है, छुप छुप के जाके मिलेगी, उसे तो मोहब्बत हो गई। और बड़े बूढ़े तो क्या कहते थे, दिल लग गया गधी से तो परी क्या चीज है। ये बड़े बूढ़े कहते थे, वो ऐसे ही नहीं कहा। मोहब्बत आदमी को अंधा बहरा कर देती। आप नहीं कराओगे निकाह शरान कि उसमें कोई खराबी नहीं है, शरई एतबार से कुछ नहीं है, वो करा सकता है, वो आपकी जरूरत आपकी लड़की की पूरी कर सकता है, लेकिन नहीं। अब तो पूछते हैं कि भाई वर्ष में कितनी हॉलीडे कराए थे, कई किताब में लकड़ू से भाई। अच्छा अब हॉलीडे भी कराएंगे तो क्या बैकवर्ड कंट्री में नहीं, उनको फलां जगह जाना है, फलां जो है वो होटल में ठहरना है, फलां जगह जो है वो करना है, ये शराइत कहां रखी है? शरीयत ने तो कहा कि शादी एकदम शादी कर दो। शरीयत ने हमें कहीं नहीं छोड़ा तन्हा। शरीयत ने निकाह के मामले में क्या बताया मुझे और आपको, कि अगर पैगाम आया तुम्हारे यहां और वो दीनदार है तो तुम निकाह कर दो, चाहे लड़का या लड़की। दीनदार है, पैगाम आया, निकाह कर दो। अगर तुमने नहीं किया तो हदीस के अल्फाज है, जमीन में फसाद बरपा हो जाएगा। और वो फसाद क्या, वो आप जानते हैं कि फिर वो फसाद क्या होता है। शरीयत ने एक ही चीज बताई कि जो देखना है वो क्या देखो, दीनदारी देखो, उस बात की चीज उसके बाद की। हाँ वो खिलाएगा पिलाएगा, जॉब है कि नहीं देखो, लेकिन जॉब इतना बड़ा। अब प्रॉब्लम क्या होता है, इंडिया में हम अपने बच्चे बच्चियों को पढ़ा नहीं सकते थे, हर एक के पास इतनी माली हैसियत नहीं होती थी। यहां लड़की को पढ़ाते हैं, लड़के को पढ़ाते हैं, अब वो अपने स्टैंडर्ड का देखते हैं कि मारी पोईरी तो डेंटिस्ट, मारो पोईरो तो डेंटिस्ट, पछी आलिमा हाथे कितना शादी करी से, देखिए मेड़क निकल, और मेरा लड़का तो डॉक्टर, मेरी लड़की तो डॉक्टर। अब वो दीनदार है, पांच वक्त का नमाजी है, चेहरे पे सुन्नत है, सब कुछ है, जॉब भी वो कर रहा है, नहीं करेंगे निकाह। तो क्या यहां स्टैंडर्ड नहीं है? ये तो कोई शरीयत में कोई स्टैंडर्ड है ही नहीं ये चीज तो। और हुजूर ने क्या फरमाया, रिवायत में है कि लोग मफहूम है निकाह चार चीजों को देखकर करते हैं, लिमा लिहा, हुजूर की जो है हदीस के अल्फाज देखे, हम मेरी और आपकी जो सोच है वो सबसे पहले हुजूर ने रखी कि माल की वजह से निकाह करते हैं। हाँ यही। और माफ करना बाज लोग तो पूरा अपने मुल्कों में जाकर लड़के लड़की का सौदा करते हैं, निकाह के नाम पे सौदा, और फिर चाहते हैं कि ये रिश्ता निभे। इन ख्यालस्तो महालस्तो झुनू। और लड़के से आप सौदा करके आए ना, वो भूलेगा नहीं, यहां के रहेगा आपकी लड़की के साथ और पैसा बनाता रहेगा, उसको लाल ठप्पा जो है लग गया, उसको कर्जा उतरना है, लात मार के भगाएगा तो जाओ हमने निकाह नहीं किया, तेरे माँ बाप ने सौदा किया था आके। सौदा होता है आज तो
सौदा होता है निकाह के नाम पर। हमारा मुआशरा, समाज, सोसाइटी सौदा करने पे तुल चुकी है। इसलिए लड़कों की उम्र 25 साल 30 साल, लड़की की उम्र 25 साल 30 साल, निकाह ही नहीं हो रहा। क्यों? देखिये इना जोड़ा नो कोई मलतूज नहीं है, इनके इना स्टैंडर्ड नो कोई मलतूज नहीं मिलेगा। वो तो तुझे गढ़ना पड़ेगा, वो तो तुझे अलग से बनाना पड़ेगा। और देखिए उसी समाज और सोसाइटी में जिनकी जहनीयत ये नहीं है, माशाल्लाह उनके लड़के और लड़कियों का निकाह हो चुका है और घर फल फूल रहा है। उसी समाज में, उसी सोसाइटी में, ये सोच का फर्क है। और कुरान ने तो हमारा जहन निकाह के मुतालिक क्या बनाया, कुरान की आयत है वन किहुल आयामा मिनकुम वस्सालिहीन मिन इबादिकुम व इमाइकुम इन यकूनु फुकरा युग्निहिमुल्लाहु मिन फज़लिही वल्लाहु वासिउन अलीम। मफहूम यह फरमाया कि बे निकाह मर्द, बे निकाही औरत, बे निकाह लड़का, बे निकाही लड़की, फरमाया कि उसकी शादी करा दो। फिर गुलाम और बादी का तस्किरा है जो अब नहीं है। और फरमाया माल का खौफ मत खाओ, इन यकूनु फुकरा, अगर ये शादी करने वाले जो आपस में शादी के निकाह के बंधन में बंधने जा रहे हैं, अगर ये फकीर है, तंगदस्त है, गरीब है, युग्निहिमुल्लाहु मिन फज़ली, अल्लाह ताला अपने फजल से उनको गनी कर देगा। ये कुरान का वादा है। और मुफस्सिरीन ने इस आयत के ज़ैल में सहाबा के वाकयात लिखे हैं। कभी मैं आपको सुनाऊंगा नाम लेकर कि शादी से पहले कल्लाश थे, तंगदस्त थे, फकीर थे, गरीब थे, लेकिन अल्लाह के इरशाद पर यकीन रखा कि मेरे खुदा ने फरमाया है कि इन यकूनु फुकरा, कि तुम निकाह से पहले तंगदस्त और गरीब हो, लेकिन अल्लाह के इरशाद पर यकीन रखकर तुम निकाह करोगे, अल्लाह ताला तुम्हें अपने फजल से गनी कर देगा। और आगे का जुमला देखे, वल्लाहु वासिउन अलीम, अल्लाह ताला क्या है, वसत वाला और जानने वाला। क्या जानने वाला? कि तुमने निकाह किस नीयत से किया। और शरीयत ने एक और चीज निकाह के मुतालिक मुझे और आपको बताई, वल मुहसनातु मिनल मुमिनात, कुरान लानी भाई, कौन से पारे में वो भी याद नहीं आ रहा है मुझे। Anyway, हाँ मिल गए। अल्लाह ने फरमाया वल मुहसनातु मिनल मुमिनात वल मुहसनातु मिनल लजीना उतुल किताब मिन कब्लिकुम इज़ा आतैतुमूहुन उजूरहुन मुहसिनीन गैर मुसाफिहीन वला मुत्तखिज़ी अक़दान। सूरह माईदा छठा पारा पांचवी आयत। उसमें अल्लाह ने एक बात यह फरमाई कि निकाह तुम करो, आपस में मफहूम है, सिर्फ निकाह के वक्त नीयत अपनी शहवत को पूरी करना ना। क्या फरमाया? कि शहवत पूरी करने की नीयत से निकाह मत कीजियो। अल्लाह तो सब नीयत जो है वो जानता है। लव हो गया, अफेयर हो गया, निकाह में बंध गए, क्यों? ख्वाहिश पूरी करनी, शहवत पूरी करनी। पहले छुप छुप के करते थे, अब जो है शरीयत की तरफ से इजाजत मिल जाएगी, लेकिन नीयत में अभी भी गड़बड़। शादी हुजूर की सुन्नत समझ के नहीं की, अंबिया की सुन्नत समझ के नहीं की, अपनी शर्मगाह की हिफाजत होगी इस नीयत से नहीं की, ईमान की तकमील होगी इस नीयत से नहीं की, आंखों की हिफाजत होगी इस नीयत से नहीं की, बल्कि बस अफेयर हो गया है, लव हो गया है, प्रेम हो गया है, करना है हमें, कर लिया निकाह, नीयत नहीं थी, शहवत को पूरी करना था, तो
तो अल्लाह ने फरमाया कि दुनिया भी खराब आखिरत भी खराब। इसलिए बच्चों को बताया करो निकाह से पहले कि निकाह क्यों करना है, निकाह क्यों किया जाता है। और निकाह मुझे बताना इसी बात को था, बात कहीं और निकल गई कि निकाह जिंदगी भर का बंधन है। शरीयत यही चाहती है कि जो निकाह वजूद में आए मरते दम तक वो निकाह टिके। दलील दूं मैं आपको। हुजूर ने फरमाया अब गजुल हलाल इलल्लाही अत्तलाक औ कमा काल अलैहि सलातु वस्सलाम। फरमाया अल्लाह ताला ने जितनी बातें शरीयत मुतहरा में हलाल करार दी है, हलाल की है, उसमें अल्लाह ताला को सबसे ज्यादा मबगूज कौन सी चीज है? अरे बोलो, तलाक। तो क्या मतलब कि निकाह हमेशा का बंधन होना चाहिए। इसीलिए जो मियां बीवी के लिए अल्फाज घड़े गए, इस्तेमाल किए गए, उस पर आप गौर करें। मियां बीवी जब निकाह के बंधन में बंध जाते हैं तो बोला जाता है कि दोनों शरीक हयात है। सुना ना आपने, क्या बोलते हैं शरीक हयात? क्या मतलब हयात का माना क्या है? जिंदगी। शरीक यानी साथी, के जिसको गुजरात में जीवन भरना साथी, जिंदगी भर के साथी, शरीक हयात। इसीलिए जो है वो बोला गया कि ये शरीक हयात, ये अब हंसी खुशी, गम खुशी दोनों के ये क्या है? अब ये पार्टनर है आपस में, ये दोनों एक दूसरे के साथ जो है वो खड़े रहेंगे। ये शरीक हयात भी है और रफीक हयात भी है। बोला जाता है कि ये दोनों क्या है? रफीक हयात। और उलमा ने लिखा कि निकाह इस तरह होना चाहिए दोनों जब निकाह के बंधन में बंधे। और ये कब होगा? जब नीयत सही होगी। और नीयत ये होगी कि ये निकाह हमारा जो होने जा रहा है मरते दम तक हम इसको निभाएंगे। इसीलिए बड़े बूढ़े कहा करते थे जब अपनी बेटी को जो है वो डोली में बिठाते थे, उस वक्त कहते थे कि डोली में जा रही है, खटोली में सो के निकलना। क्या बोलते थे कि डोली में गई है, किसमें निकलना? खटोली। क्या मतलब? जनाजा। जनाजा के अंदर अब जो है तू सोकर निकलना। यही शरीयत का फलसफा है। तलाक उस वक्त है, इजाजत दी है, जब आपस में निभने की कोई तरकीब काम ना आए, कोई सूरत ना निकले, तो फिर जो है वो तलाक है। वरना हम वैसे ही जो है बातों बातों में तलाक दे देते हैं। और ज्यादातर तलाक हमारी किसमें होती है? गुस्से की हालत में होती है। और फिर आदमी पछताता है गुस्से की हालत में तलाक देने के बाद। किसी ने बहुत अच्छी बात कही है, ये जो गुस्से में हम जो कदम उठाते हैं, जो इकदाम उठाते हैं, करते हैं, सुनो, कहने वाले ने बहुत अच्छी बात कही है, इस बात को दिल की तख्ती पे लिख के रखना, दिमाग में संभाल के रखना, काम आएगी बहुत से मामलात में। किसी रिश्ते में झगड़ा बार बार अच्छा नहीं होता। किसी रिश्ते में झगड़ा बार बार अच्छा नहीं होता। मुसलसल एक जमीन पर जलजला अच्छा नहीं होता। मुसलसल एक जमीन पर जलजला अच्छा नहीं होता। ताल्लुक तोड़ने से कबल ठंडे जहन से सोचो। ताल्लुक तोड़ने से कबल ठंडे जहन से सोचो कि गुस्से में कोई भी फैसला अच्छा नहीं होता। कि गुस्से में कोई भी फैसला अच्छा नहीं होता। अब आते हैं लोग, मौल साहब मैं गुस्सा में हो तो मैंने तलाक दे दी थी, कुर्बान जाइए शरीयत पर, कुर्बान जाइए। मैंने कहा ना कि निकाह का मकसद है मरते दम तक निभाना इस रिश्ते को। और नर्म गर्म गर्म सर्द हालात हुजूर की जिंदगी में भी आए। पढ़ो आका की सीरत, इस दिवाजी जिंदगी पढ़ो। और हम लोगों का हाल क्या है इंडिया में? हमने हमारे बाप दादाओं को इसी तरह देखा, हम में से भी बाजों का।
औरत अगर जरा जोर से बोल देती है, हैं तारी आटली हिम्मत के तू मने जोर से बोली, तो मारा हम पे आवाज ऊंची की तो। और नीचे अगर माँ सुन रही हो तो ये तो बे वधारे जे छे ते चावी भरे, ठीक है। तो बायलो छे बायलो एम के तारी बहिनी ने एटली हिम्मत के तने ऊंचा आवाज बोले एम के डूबी मर जाइने एम के। अब हदीस सुनो, हदीस सुनो, ये डूब मरने की बात है या क्या बात है? सही हदीस सुना रहा हूं आप। हजरत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु उनकी बीवी के साथ झगड़ा हो गया, तो उनकी बीवी ने ऊंची आवाज में बात की, तो हजरत उमर ने फरमाया कि हैं मुझसे ऊंची आवाज से बात करती है? तो जवाब में बीवी ने कहा कि तुम्हारी बेटी नबी के घर में है, वहां भी तू तू मैं मैं होती है, तुम्हारी बेटी नबी के सामने ऊंची आवाज से बात करती। क्या फरमा के तुम्हारी बेटी हफ्सा भी यही करती है, लेकिन कुर्बान जाऊं नबी पर कि नबी ने कभी नहीं कहा कि हफ्सा क्यों ऊंची आवाज से बात करती है, नबी ने कभी नहीं कहा। और हमारे एक उस्ताद फरमाते थे कि वही औरत शोहर के सामने ऊंची आवाज से बोलेगी जिसको अपने शोहर पे नाज होता है, नखरे, उसको पता है कि शोहर मेरे नाज नखरे बर्दाश्त करेगा। तो वही, और फरमाया हमारे बड़ों ने कमीना है वो मर्द के जो औरत पे गालिब आ जाए, और बेहतर है वो मर्द जिस पे औरत गालिब आ जाए। अरे है ही वो तो मगलूब, वो कहां आवाज उठाएगी जाकर, सिर्फ तुझे अपना समझती है, उसने तुझे अपना माना है, उसे नाज है तुझ पर, उसे पता है मेरे नखरे ये बर्दाश्त करेगा, मैंने ऊंचा बोल भी दिया तो मेरा शोहर बुरा नहीं मनाएगा। तो फरमाया कि देखो आका को जाकर। तो हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु को जो है वो तंबी हो गई कि हां। एक और किस्सा पेश आया, दूसरा, ये दूसरी बात कि हजरत उमर का दौरे हुकूमत था, ये तो हुजूर मौजूद थे उस वक्त की बात सुनाई, दौरे हुकूमत की बात सुनो। अमीरुल मोमिनीन थे हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु, बड़ा रौब था, अल्लाह ने बड़ा रौब दिया था। तो एक आदमी बीवी के साथ अनबन हो गई, लड़ाई हो गई, तो हजरत उमर ही सुप्रीम कोर्ट थे उस वक्त, तो पहुंचा शिकायत लेकर। अब घर के बाहर गया करीब तो देखा कि कुछ आवाज बुलंद हो रही है, और हजरत उमर का आवाज स्पष्ट है और बीवी का आवाज, हाँ बोलो जोर से, नहीं बोलोगे आप हैं, तो जो है वो है। तो अब ये तो जाके दरवाजा खिटखिटाने वाला था और अपनी बीवी की शिकायत करने वाला था, तो उसने वहीं से 3 पॉइंट टर्न कर लिया है, कार वहीं से यूसुफ भाई घुमा दी कि यार चलो ये तो जो शिकायत लेकर आए थे वही कामयाब हो रहा है, ये तो अमीरुल मोमिनीन है, हजरत उमर के घर का ये हाल है। तो वो जाने लगा, इत्तिफाक से हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु की उस पर नजर पड़ गई कि ये घर से करीब आ रहा था और ये अब घूम फिर के फिर जा रहा है। हजरत उमर तो हजरत उमर थे, होशियार थे हैं नूरानी भाई, तो वो समझ गए कि हाँ ये कुछ शिकायत लेकर आया था। हजरत उमर उससे मिले बाद में, पूछा कि सच सच बताइयो काय को आया था हैं? उसने कहा कि नहीं नहीं हजरत, बस तो वैसे ही आया था आपसे मुलाकात के लिए, लेकिन फिर सोचा कि चलो बाद में मिल लूंगा हैं। हजरत उमर ने फरमाया कि नहीं, तुम सच सच बताओ किस नीयत से आए थे? तो फिर उन्होंने बताया कि भाई हजरत मैं इसलिए आया था कि घर में बीवी से तू तू मैं हो गई थी, आपसे कुछ शिकायत करूं, लेकिन वही प्रॉब्लम आपके घर में भी था हैं, और वो ऊंची आवाज से बोल रही थी तो मैं वहीं से भाग गया। तो हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि कोई बात नहीं, बर्दाश्त करो, उसे बोलने दो, और 5 बातें गिनवाई। फरमाया कि तुम्हारी बीवी से तुम्हें 5 बड़े बड़े फायदे हासिल होते हैं। नंबर 1, तुम्हारी निगाह की हिफाजत होती है। नंबर 2, तुम्हारी शर्मगाह की हिफाजत होती है। नंबर 3, वो तुम्हें खाना पका कर देती है, तुम्हें कपड़े जो हैं वो धोकर देती है। नंबर 4,
तुम्हारी गैर मौजूदगी में और हमारी गैर मौजूदगी में वो अपने घर की साजो सामान की तेरे और तेरी इज्जत की हिफाजत करती है। औरत शोहर की इज्जत होती है ना। हाँ, और पांचवें नंबर पर फरमाया कि उससे तेरी नस्ल आगे बढ़ती है। तो ये पांच बड़े बड़े फायदे गिनाए। कहा कि बोल तुझे ये पांच फायदे हासिल है कि नहीं। उसने कहा कि बिल्कुल हजरत, ये पांच फायदे तो मुझे भी हासिल है और ये हम सबको हासिल है। हैं? हो जाता है, कभी उसने ऊंचा आवाज कर दिया, कभी जो है वो हमने कर दिया, दोनों को साथ साथ मैंने एक बोले दूसरा चुप हो जाओ। हमारे हजरत फरमाते थे मौना अबरार अहमद साहिब दुल्लेवी रहमतुल्लाह अलैह के, पहले कुछ फिर कुछ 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 कुछ, और अगर नहीं रुकते तो फिर सब कुछ हो जाता है। फिर गुस्से में आके तलाक बोल देता है, लास्ट मर्द यही करता है, फिर गुस्से में तलाक बोल देता है। और बाज औरतें इतनी नादान और पागल होती है, गुस्से में शोहर के सामने जा जाकर कहती है कि तलाक दे, जम बोल, जम तारामा ताकत हो तो। शोहर कहता है बोल दूंगा, तो बोल जम तारामा इनके ताकत हो तो। अब मर्द की गैरत को आप आवाज दोगे तो फिर क्या बनेगा, वो जानते हैं। मर्द की गैरत को कोई औरत कभी आवाज न दे। हजरत अस्मा रजी अल्लाह ताला अन्हा, सुनो गैरत पर, नबी है लेकिन मर्द मर्द होता है, मर्द की गैरत मर्द की गैरत होती है। वो औरत पागल है, बेवकूफ है कि गुस्से के अंदर शोहर से कहे कि मैंने छुटू करी देता थी, ठाए थे करी ले। एक मरतबा हजरत अस्मा रजी अल्लाह ताला अन्हा कुछ लकड़ियां जो है उस काटी थी और उसको उठाकर जा रही थी घर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक सवारी पर सवार थे, हजरत अस्मा को देखा। रिश्ते में क्या होती है, बीवी की बहन, हजरत आयशा की क्या है, ये बहन है, माँ अलग है तो बहन है। तो फरमाया, और नबी है कि भाई ये बोझ तूने उठा रखा है, चल सवारी पे सवार हो जा मेरे साथ, मैं घर तक छोड़ देता हूं। नबी के लिए तो वो क्या हो गई, बेटी हो गई ना। जब जो बीवी है वो बीवी है, वरना वो तो नबी है, नबी बाप की जगह होता है। हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह ताला उन्होंने यही फरमाया था ना कि जब देखा गैरों ने कि इस्तिंजा तक हुजूर ने सिखाया, तो उन्होंने एतराज किया कि तुम्हारा नबी कैसा है कि तुम्हें इस्तिंजा का तरीका भी सिखाता है। तो हजरत सलमान ने फख्र के तौर पर फरमाया कि बिल्कुल, कि हमारा नबी हमारे बाप की तरह है, कि जो छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी चीज हमें सिखाता है। हजरत अस्मा ने क्या फरमाया कि हुजूर, आपने मुझे पेशकश की, लेकिन बात यह है कि मेरे शोहर हजरत जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हु बड़े गैरतमंद हैं, अगर उन्होंने देख लिया मुझे आपके साथ बैठा हुआ, या किसी ने यह खबर पहुंचा दी उन तक कि मैं आपके साथ बैठकर आई हूं, तो जुबैर की गैरत बर्दाश्त नहीं कर पाएगी। अल्लाह अकबर, हैं? नबी है, और नबी के बारे में मैं अल्फाज नहीं बोलूंगा, ऐसी चीज सोचना आदमी को ईमान के दायरे से खारिज कर देता है। लेकिन ये गैरत, ये नबी ने मुझे और आपको तालीम दी, इसलिए मर्द की गैरत को कभी औरत को आवाज नहीं देनी चाहिए। बहरहाल मैं अपनी बात को समेटता हूं, तलाक बहुत बढ़ती जा रही है, माँ बाप को भी समझाना चाहिए, सरपरस्तों को, बड़ों को। और देखिए, मिजाज मिलने में देर लगती है, वक्त लगता है, कभी शादी के बाद फौरन मिजाज मिल जाता है, ये अलग घर से आई है, वो अलग घर से आई है, अब इनके यहाँ खाने का स्टाइल अलग, पहनने का स्टाइल अलग है, बोलने का स्टाइल अलग, और कई चीजें अलग अलग होती है, तो आपस में जरा वक्त लगता है, तो कुछ इधर उधर हो जाए, बड़ों को समझाना चाहिए, मियाँ बीवी को, हस्बैंड एंड वाइफ को खुद भी जो है वो समझना चाहिए कि भाई अभी मिजाज मिलने में वो थोड़ा वक्त लगेगा, देर जो है वो लगेगी। ये इसमें मैं तलाक का तरीका भी आपको बतला देता हूं, और शरीयत में तलाक नापसंद है, और शरीयत की चाहत यही है कि ये जोड़ा निभ जाए जहां तक हो सके, इसलिए शरीयत ने तलाक का कानून बताया। हम लोग सिर्फ ये समझते हैं कि निकाह का इस्लाम में तरीका है, इस्लाम में निकाह का तरीका है, वहीं तलाक का भी तरीका है। और आप देखिए 114 सूरतें हैं कुरान करीम में, किसी सूरत का नाम सूरह निकाह नहीं है, लेकिन एक सूरत है 28वें पारे में कि जिसका नाम सूरह, बोलो यार, तलाक है ना।
28वें पारे में है सूरह तलाक, अल्लाह को अल्लाह के नाम पर ये मियां बीवी एक होते हैं। देखिए अल्लाह निकाह के अंदर जो तीन आयत उमूमन पढ़ी जाती है उसमें एक आयत क्या है, या अय्युहन नासु तक्कू रब्बकुम अल्लज़ी खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदा व खलक़ मिन्हा ज़ौजहा व बस्सा मिन्हुमा रिजालन कसीरन व निसाअ व तक्कुल्लाहा अल्लज़ी तसाअलूना बिही वल अरहाम, कि डरो उस अल्लाह से कि जिसके नाम पर तुम क्या हो रहे हो, एक हो रहे हो। तो शरीयत में तलाक, देखिए तलाक के नाम से अल्लाह ने पूरी सूरत उतार दी, उसमें तलाक के अहकाम बयान फरमाए, वैसे सूरह बकरा में भी बयान फरमाए और हम लोगों को मालूम ही नहीं। और प्रॉब्लम क्या होता है बताऊं आपको, मेरा बहुत दिल चाहा कई मर्तबा कि निकाह की जो मजलिस है उसमें तलाक इस्लाम में उसका क्या तरीका है क्या है, मैंने कहा मैं बयान करूं, लेकिन फिर मैं चुप हो जाता हूं। मैंने कहा ये लोग सोचेंगे कि मौल साहब तो रंगमा भंग पाएगा है, इब्राहिम भाई रंगमा मौल साहब आज भंग पाड़ी गया, इनके इन्हें एटलू भी नहीं खबर कि निकाना मौका पर तलाक नो बयान नहीं था, इसलिए मैं चुप रह जाता हूं। और माँ बाप को तो इतनी फुर्सत है नहीं, सरपरस्तों को तो है नहीं कि लड़के लड़की को कहे कि भाई इस्लाम में जो है निकाह के बाद जो सारे मसाइल एक दूसरे के साथ पेश आते हैं वो पढ़े, वो तो है नहीं हमारे अंदर। फिर सोचता हूं कि यार ईदेन का जो मजमा है उसमें बयान करो, और मुझे पता है उर्दू समझ जाते हैं, ये खामखा का तकल्लुफ है कि उर्दू नहीं समझते, हाँ ये बिल्कुल बचकाना बात है कि उर्दू नहीं समझते। अगर उर्दू न समझते होते तो मुझे इस मस्जिद में ये 21वां रमजान गुजरा, अल्हम्दुलिल्लाह ये जो रमजान चल रहा है ना ये मेरा इस मस्जिद में 21वां रमजान है। आज तक एक लड़का मेरे पास नहीं आया जिसने कहा हो कि मौल साहब आपकी उर्दू मुझे समझ में नहीं आई, सुनो कान खोल के, एक भी नहीं आया मेरे पास। खामखा के तकल्लुफात जो है वो लगा रखे और उर्दू समझ में ही नहीं आती, मेरा काम तमाम करो, ये आपको मैं खुले में कहता हूं, इंशाल्लाह आपको तकलीफ नहीं दूंगा, आपको कोरट के दरवाजे पे नहीं ले जाऊंगा, हाँ इतना जो है फिक्र में आप न करें। जब आपको समझ में नहीं आती उर्दू तो काय को रखा है हमको, निकालो हमें, जब आपको उर्दू ही समझ में नहीं आती तो बहरहाल। तो मैं आपको ये कह रहा था कि ईदेन के मजमे में भी सोचा मौके पर भी कि भाई जो है ये बात बयान की जाए, फिर मैं सोचता था कि यार लोग सोचेंगे कि यार ईदेन का मौका है खुशी का जो है वो मौका है और आज मौल साहब ने तलाक का बयान कर दिया, तो भाई ये नौजवान तो आते नहीं, नौजवान उसी वक्त हमारे हाथ में आता है जब निकाह पढ़ना हो या किसी दोस्त का निकाह हो तो उसमें वो आया हो या फिर ईदेन के मौके पर जो है वो आया हो, उसके अलावा तो वो हमारे हाथ चढ़ता नहीं, तो फिर हम उसको कैसे बताएंगे। इसलिए जल्दी जल्दी सुन लो, शरीयत ने तलाक का तरीका बताया और तलाक के तरीके में आप देखें शरीयत ने जो बताया हो उसमें भी हत्तल इम्कान कोशिश है कि रिश्ता निभ जाए। मेरे ख्याल से वक्त हो रहा है और वैसे भी चांद तो नहीं दिखा है ना सऊदी में, हैं सबके चेहरे बता रहे हैं उतरे उतरे चेहरे है नजीब भाई खुशी की बात है ना, बिल्कुल क्यों नहीं यार, एक दिन ज्यादा मिल गया रमजान का मुबारक, चले अब क्या करूं बयान कर दो या कल करें, हैं कल पे जो है वो रखे हैं, तो कल इंशाल्लाह आपको बताएंगे। शरीयत का मंशा यही है कि रिश्ता निभ जाए, जितना हो सके निभ जाए, इसीलिए कुरान ने एक चीज ये भी बताई कि मियां बीवी आपस में मसाइल खुद सुलझाए, उलझाए नहीं, और न सुलझे तो वइन खिफ्तुम शिकाक बैनहुमा फबअथू हकमम मिन अहलिही व हकमम मिन अहलिहा, अल्लाहु अकबर। और अगला जुमला सुने आप के पंचायत जिन्हें आपने गुजराती में कही कि धनी बैरा लड़े हस्बैंड एंड वाइफ, तो क्या पंचायत बेहड़ाओ, बे मानस धनी तरफ थी बे मानस बैरी तरफ थी, और अल्लाह ने क्या फरमाया कि पंचायत में बैठने वालों की नीयत अच्छी होगी और वो भी ये चाहते हैं और मियां बीवी भी कि रिश्ता बाकी रहे, तो कुरान ने खुशखबरी सुनाई, इन युरीदा
اصلاحاً یوفق اللہ بینہما. کیا فرمایا کہ اگر یہ چاہیں گے تو اللہ تعالیٰ ان کے درمیان میں کیا پیدا کر دے گا, جوڑ جوائیں. یہ قرآن کا بیان ہے, دیکھ لیجئے. یہ اللہ کہہ رہا ہے کہ میاں بیوی بھی اور پنچایت میں بھی. اپنے یہاں پرابلم یہ ہوتا ہے کہ ہر اموک پنچایت میں بھی پوتانو مقصد کاڑی جائے کہ بنتو نہیں ہوئی ہسبنڈ نہ ہاتھے نہ بھائی کی طرح سے بولا ہے کہ آج بدھ ویاج ہاتھے وصول کرو جن. اللہ تو جانتا ہے ایسی نیتوں. اس لیے بعض مرتبہ پنچایت سے کام بننے کے لیے پنچایت بٹھائی جاتی ہے, کام بگاڑ کے جاتا. اور حدیث میں فرمایا حضور نے کہ وہ آدمی ملعون ہے, اللہ کی رحمت سے دور ہے. مفہوم یہ کہ جو دو میاں بیوی کے درمیان کوئی بھی ذریعے سے دوری پیدا کرے, تفریق اور طلاق پیدا کرے, چاہے اس کے کان بھر بھر کر یا چاہے پنچایت میں بیٹھ کر جو ہے وہ ایسا فیصلہ کرے, وہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے کیا ہے, دور ہے. تو بہرحال آج کا صرف ایک سبق لے کر جاؤ کہ نکاح اپنی بیٹی بیٹیوں کا ہوگا ان کو مقصد سمجھائیں گے, کبھی اللہ نہ کرے ادھر ادھر ہو جائے طلاق پہ بات نہیں پہنچائیں گے, اس کی حوصلہ افزائی نہیں کریں گے. اور یہ ذہن میں رکھیں گے کہ شریعت میں نکاح کا مقصد ہے مرتے دم تک رشتے کو نبھانا. سبحان اللہ و بحمدہ, سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک.